ऐसे जानवर जो अपनी मौत का कारण बनते हैं। फर्स्ट, अरगली। ये जानवर ज्यादातर पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं। इनके पास बहुत ही मजबूत सींग होती है जो किसी भी जानवर की हड्डी तोड़ने के लिए काफी होती है, लेकिन इनकी सींग ही इनकी मौत का कारण बनती है। दरअसल इनके सींग बड़ी होने के साथ साथ गले में ही घुस जाती है और गले में ही समय के साथ बड़ी होती रहती है और इतना दर्द दुख सहने के बाद इनकी मौत हो जाती है। सेकेंड, टर्टल। दोस्तों, कछुआ भले ही बहुत शांत जीव होता है, लेकिन ये एक बार उल्टा हो जाए तो इनका सीधा होना नामुमकिन होता है और जब तक कोई इंसान या दूसरा कछुआ इन्हें सीधा नहीं करता, ये ऐसे ही उल्टे पड़े रहते हैं और भूख प्यास लगने के कारण इनकी मौत हो जाती है।